नमस्कार। क्या आपके भी किसी फैमिली मेंबर को रात में दांत किटकिटाने या टीथ ग्राइंडिंग की समस्या है? ये एक प्रकार का न्यूरोलॉजिकल स्लीप डिसऑर्डर होता है और इसे स्लीप ब्रक्सिज्म भी बोलते हैं। इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे ज़्यादा चिंता और तनाव होना, रात में नींद की गड़बड़ी, अत्यधिक सोचने की आदत, दिन भर का मानसिक दबाव या अपने इमोशंस को दबा के रखना। इसके चलते मरीज को दांतों में दर्द, जॉ पेन और हेडेक भी बना रह सकता है। इसलिए सिम्टम्स को इग्नोर ना करें और सही समय पे सही इलाज लें। इस वीडियो को सेव करें और ऐसे ही तथ्यों की जानकारी के लिए फॉलो करें हमारे यूट्यूब चैनल न्यूरोमाइंड टॉक्स को। थैंक यू।